पंजाबी सिंगर गैरी संधू अब सुर्खियों में है। सिंगर का एक वीडियो इंटरनेट पर तेजी से वायरल हो रहा है। वीडियो में उन्हें स्टेज पर परफॉर्म करते हुए ऑडियंस की तरफ मिडिल फिंगर दिखाते देखा जा सकता है और इससे एक शख्स इतना नाराज हो जाता है कि स्टेज पर चढ़कर वह सिंगर का गला पकड़ लेता है। गैरी संधू पंजाब के सबसे चर्चित और सफल सिंगर्स में से हैं, जो इन दिनों अपने ऑस्ट्रेलिया टूर पर है। इस बीच गैरी संधू का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें वह स्टेज पर परफॉर्म करते नजर आ रहे हैं। इसी दौरान एक शख्स स्टेज पर चढ़ जाता है और उन पर अचानक हमला कर देता है। मामला इतना बिगड़ जाता है कि स्टेज पर मौजूद सिक्योरिटी गार्ड और पुलिस वाले गैरी को छुड़ाने की कोशिश करते हैं, लेकिन वह सिंगर का गला पकड़ लेता है। फिलहाल हमलावर को गिरफ्तार कर लिया गया है, लेकिन अब सवाल ये है कि आखिर ऐसा क्या हुआ जो शख्स को इतना गुस्सा आ गया और इसने गैरी संधू पर हमला कर दिया। दरअसल परफॉर्मेंस के दौरान गैरी से एक शख्स कुछ कहता है। इस पर सिंगर इस शख्स की ओर मिडिल फिंगर दिखाते हैं। इसी पर यह शख्स भड़क जाता है और अचानक स्टेज पर चढ़कर सिंगर का गला पकड़ लेता है। यही नहीं, वह सिंगर के साथ बहसबाजी और गाली गलौज भी करता है। इसके बाद स्टेज पर मौजूद सिक्योरिटी और पुलिस तुरंत हरकत में आ जाती है और किसी तरह सिंगर को छुड़ाती है और शख्स की पिटाई भी करती है। पंजाब के जालंधर के रहने वाले गैरी संधू लोकप्रिय सिंगर है और देश विदेश में भी उनकी जबरदस्त फैन फॉलोइंग है। लाइव कॉन्सर्ट के दौरान अक्सर ऑडियंस द्वारा सिंगर्स पर कुछ न कुछ फेंकने की घटनाएं सामने आती रहती हैं। ऐसे ही ऑडियंस में मौजूद शख्स भी सिंगर से कुछ कहता है, जिस पर गैरी अपनी परफॉर्मेंस के दौरान ही मिडिल फिंगर दिखाते हैं। सोशल मीडिया पर यह वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है, लेकिन अब तक सिंगर की टीम की ओर से इस पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दी गई है। इस वीडियो के सामने आने के बाद सोशल मीडिया दो घड़ों में बट गया है। कुछ ऐसे यूजर हैं जो गैरी संधू को सपोर्ट कर रहे हैं, तो कुछ उस शख्स को सपोर्ट कर रहे हैं जिसने सिंगर द्वारा किए गए अभद्र इशारे को बर्दाश्त करने के बजाय स्टेज पर चढ़कर सिंगर पर हमला कर दिया। गैरी की करियर की बात करें तो उन्होंने 2014 में आई रोमिया रांझा से सिनेमा जगत में कदम रखा था और इसके बाद वह गायकी के साथ साथ अपनी एक्टिंग के लिए भी मशहूर हो गए हैं। फॉर मोर बॉलीवुड न्यूज प्लीज सब्सक्राइब टू आवर चैनल बॉलीवुड हिकाप्स।